त्रिंबक देवस्थान पत्रकार परिषद पहिल्या श्रावणी सोमवारास श्रावण महिन्याचा प्रारंभ सोमवारपासून होत असून असल्यामुळे या पहिल्या श्रावणी सोमवारी बारा ज्योतिर्लिंगांपैकी एक असलेल्या त्र्यंबकेश्वर येथे देशाच्या कानाकोपऱ्यातून आलेल्या भाविकांनी मोठी गर्दी केली असून भाविकांचं दर्शन सुलभ व्हावं आणि होणाऱ्या गर्दीचं नियोजन योग्य प्रकारे व्हावे यासाठी त्र्यंबकेश्वर देवस्थानने विविध सोयीसुविधा उपलब्ध करून दिल्या असल्याची माहिती देवस्थान ट्रस्टचे विश्वस्त श्री पुरुषोत्तम कडलक आणि त्र्यंबकेश्वर देवस्थानचे परंपरागत कैलास घुले परंपरागत पुजारी व विश्वस्त प्रदीप तुंगारी यांनी आज पत्रकार परिषदेत दिली आहे भाविकांसाठी उपलब्ध करून दिलेल्या विविध सुविधांबाबत पत्रकार परिषदेत माहिती देताना ते म्हणाले दिवसभरात सुमारे पंधरा तास मंदिर उघडे असते मंदिरामध्ये गर्भगृहात शिवपिंडी कशीही खाली असल्यामुळे जोपर्यंत भाविक गर्भगृहाच्या समोर येत नाही तोपर्यंत देवाचे दर्शन होऊ शकत नाही मंदिरामध्ये मर्यादित जागा असल्यामुळे आणि भाविकांची गर्दी जास्त असल्यामुळे सध्याच्या स्थितीमध्ये एका भाविकाला सुमारे तीन ते चार सेकंदापर्यंत प्रत्यक्ष दर्शन होऊ शकते तरच रांगेत पाठीमागून येणाऱ्या भाविकांचं दर्शन सुलभ होऊ शकते त्यासाठी मंदिरातील स्वयंसेवक नियोजन करीत असतात गर्दीमध्ये भाविकांच्या सुविधेसाठी व्ही आय पी दर्शनानं तासमर्यादित ता करण्यात आले आहेत तसेच ऑनलाईन मुखदर्शन आणि कळस दर्शन सुविधा तसेच शुभेच्छा देणगी दर्शनाची ऑनलाईन व्यवस्था करण्यात आली असून त्रिकाल पूजेच्या पुजाऱ्या व्यतिरिक्त कोणालाही गर्भगृहात प्रवेश करण्यास पाच वर्षांपासूनच बंदी करण्यात आली आहे भाविकांच्या सुविधेसाठी मंदिर ट्रस्टद्वारे पिण्याचे पाणी आरोग्य सुविधा तसेच अन्य आवश्यक सुविधा उपलब्ध करून देण्यात आल्या असून लवकर उपलब्ध होणार असल्याचे यावेळी सांगण्यात आले पुरुषोत्तम कडलक विश्वस्त त्र्यंबकेश्वर देवस्थान इकडं स्री, प्रदीप यादव तुम्हाला त्र्यंबकेश्वर मंदिरेश्वर मंदिर कि जो व्यवस्थापन में पुजारी फैमिली से हम लोग विश्वस्त पद के लिए नियुक्त हुए यह त्रंबकेश्वर मंदिर प्राचीन काल का है अनादिकाल काल से त्रंबकेश्वर भगवान की यहाँ पर सेवा होती है सत्रह सदी में त्रंबकेश्वर मंदिर का निर्माण हुआ है राजा पेशवा परिवार की तरफ से त्रम्बकेश्वर जो देवता है मुख्य देवता इष्ट देवता ब्रह्मा विष्णु महेश ये मेन देवता है त्रिगुणात्मक है भारतवर्ष में श्री ज्योतिर्लिंग ब्रह्मा विष्णु महेश के कारण त्र्यंबकेश्वर बोला गया है वहां से शिव का जो लिंग है महेश का उनके सर से माँ गंगा गोदावरी का प्रभाव बहता रहता है चौबीस घंटा गौतमी गंगा बोलते हैं त्रम्बकेश्वर गांव को लोक के जो ब्रह्मगिरी पहाड़ है वहां पे गंगा गोदावरी का उगम स्थान है वहां से गुप्त स्वरूप में गंगामई कुट पर आईए कुशावत घाट से लेके महादेव के पिंडी के अंदर से ब्रह्मा विष्णु मई शिव जी के लिंग के ऊपर से उनका जल स्रोत हमेशा अभिषेक रूप में बेहता रहता है ये पावन भूमि में बारह वर्ष में जो कुंभ मेला होता है ये भारतवर्ष में चार जगह कुंभ होता है नासिक त्रम्बकेश्वर तो उसमें से एक पवित्र स्थान तीर्थ स्थान जो है त्रम्बकेश्वर कुशावर घाट है विशेषता यही है अभी हिंदी लोग का श्रावण गुरु पूर्णिमा से चालू होता है गुरु पूर्णिमा से लेके सावन पूर्णिमा रक्षाबंधन तक हिंदी भाषिकों का श्रावण होता है मूल सावन जो महाराष्ट्रीय लोक का वो तो आज से चालू हो रहा है शुभ दिन आ जाए पाँच अगस्त दो हजार चौबीस श्रावण तो का बारिश का भी मौसम है और यहाँ पे पदा भाविकों का जो पधाने का जो संख्या है वो लाखों की मात्रा में और त्रमकेश्वर देवता को श्रावण महीने का जो है जल अभिषेक होता है ट्रष्ट की त्रिकाठ पूजा होती है सोमवार का जो उत्सव होता है भगवान की झाके निकलती है शाम को तीन बजे श्रावण उत्सव के कारण और वर्ष के सब महत्व के जो उत्सव है त्रिपुरी उत्सव है कार्तिक पूर्णिमा है महाशिवरात्र पर्व का है वैकुंठ चतुर्दशी है यहाँ संत श्रेष्ठ निमृतनाथ महाराज जी भी समाधि है उसके तीन दिन का भी यहाँ पे उत्सव किया जाता है त्रम्बकेश्वर देवस्थान शासन के नियम के अनुसार और त्रम्बकेश्वर देवस्थान यहाँ पे नगर परिषद को लेके सहयोग से मिलजुल के काम करते हैं उसमें और कई बातें हैं कोई सुधारने के लायक है उसके ऊपर शासन के गाइडलाइन और और देवस्थान मिलकर बैठ के ठीक से उसका एक रोड मैप बनाएंगे फ्यूचर के लिए थोड़ी कमियाँ काफ़ी हमारे इसमें भी हैं तो हम जल्दी से जल्दी वो कमियाँ हमारा प्रयास होगा कि आने वाले भाविकों को तीन सौ पैंसठ दिन अच्छे अच्छे से अच्छा सुविधा हम लोग दे पाए वही प्रावधान हम लेके संकल्प लेके सावन का पहला दिन है हम सब विश्वस्त बोर्ड संकल्प लेके आगे आगमन करेंगे और सब मीडिया का और शासन का भी हमको मदद की जरूरत है यही बोल के मेरे दोष हमीराम धन्यवाद त्रम्बकेश्वर देवस्थान विश्वस्त हमारे सहयोगी विश्वस्त प्रदीप जी तुंगार वो भी यहाँ पे उपस्थित है आपने बहुत सही सवाल पूछा त्रंबक पे त्रंबक में आने के बाद या आने से पहले लोगों को ऐसा लगता है हमारा सुलभता से दर्शन हो जाएगा पर हमारी दिक्कत ये है कि ये मंदिर ए के अंडर होने के कारण हमें यहाँ पे लिमिटेशन से मंदिर की मूर्ति तीन चार फीट नीचे होने के कारण पिंडी पिंडी नीचे होने के कारण हम जब तक दरवाजे के सामने जाते नहीं तब तक भगवान का दर्शन हो नहीं पाता तो भाविकों को यह मालूम नहीं और जो चौदह से पंद्रह घंटे मंदिर खुला रहता है उन चौदह पंद्रह घंटों में अगर तीन चार सेकंड में एक भाविक का दर्शन अगर आप पकड़ो तो ज़्यादा से ज़्यादा हम फोर्टीन टू फिफ्टीन थाउजेंड लोगों का ही दर्शन करवा सकते हैं तो हमने इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते फिर हमने एक दो सुझाव इसके लिए किए हैं कि हम धर्म दर्शन जो है वो ऑनलाइन आपका स्लॉट बुकिंग रहेगा वो आपको पता रहेगा आपका दर्शन कब होगा वो हिसाब से आप ऑनलाइन बुकिंग करके आओगे ये प्रयास प्रायोगिक तत्व पे हम ये चीज़ करने वाले हैं और यहाँ पे भाविक अगर आ गए और ये तीन चार सेकंड वाला आपको जो सीन बताया उसके लिए हमने और एक व्यवस्था की है कि हमारे कर्मचारी वहाँ पे रिक्वेस्ट करते हैं कि ओम शिवाय थोड़ा जल्दी चलिए आगे चलिए ये रिक्वेस्ट करके या थोड़ा हाथ भी लग जाता है उनको तो ऐसा करके अगर हम जल्दी से जल्दी दर्शन करने का प्रयास करें तो चार पाँच हजार और लोगों का दर्शन भी यहाँ पे हो सकता है और वीआईपी टिकट पे श्रावण में तो हमने बंद किया हुआ है लेकिन वीआईपी जो दर्शन है वो भी हर विभाग को हमने बोल दिया है ये लिमिटेशन होने की वजह से आप वीआईपी दर्शन बंद रखिए और अगर राज्य शिष्टाचार जो प्रोटोकॉल्स है तो वो प्रोटोकॉल्स के लिए हमने बीस का लिमिट रखा है हर विभाग को वो बीस भी सुबह एक घंटा और शाम को एक घंटा उसी दौरान उनको आना है ताकि जो धर्म दर्शन वाले दूर से आए हुए भाविक है उनका दर्शन सुलभता से हो पाए और जिनको उस दिन में जिस दिन वो आए हैं उस दिन में अगर उनका दर्शन नहीं हो पाता तो उनके अगर उन वो लोग उनका स्लॉट बुकिंग रहेगा ऑनलाइन बुकिंग रहेगा तो वो जान पाएंगे कि हमारा दर्शन कब होने वाला है कई बार देखा गया फ्लोटिंग पॉपुलेशन है पैंतीस से चालीस हजार और हम दर्शन भाविक सुलभता से दर्शन ले सकते हैं पंद्रह से सोलह हजार अभी दिक्कत ये हो जाती है कि ये जो बच्चे लोग हैं उनके दर्शन कैसे हो तो जब भाविक दर्शन के लिए आता है तो उनको जल्द से जल्द निकलने की व्यवस्था वहाँ पे हमारे कर्मचारी करते हैं ताकि बाकी भाविकों का दर्शन हो पाए लेकिन ये जो चल रहा है वो वहाँ पे प्रैक्टिकली कैसे होता है इसका हम एक डॉक्यूमेंट्री बना के इसके बोर्ड्स लगा के और बाहर जो स्क्रीन हमारी लगी है बड़ी बड़ी और आप टी वी भी दिखाने वाले है कि वहाँ पर व्यवस्था कैसे होगी ताकि भाविक को पहले ही पता हो जाएगा कि वहाँ पे दर्शन कैसा होने वाला है कितने समय में होने वाला है तो वो थोडासा उसका उसका माइंड या फिर वो उसका कम हो त्यांना परतावा लागतं त्यांची जर इच्छा असेल तर तो बोर्ड वाचून त्यांनी उत्तर दरवाजातून जाऊन त्या बॅरिकेड मधून पश्चिम दरवाजाने बाहेर पडावं अशी व्यवस्था आमच्या विचाराधीन आहे ऑनलाइन दर्शनाच्या बाबतीमध्ये आम्ही वेबसाईट वरती ऑनलाईन स्लॉट बुकिंग लोकांच्या वरती त्यांना दर्शन देणार नाही तसा मग देखील आम्ही त्या ठिकाणी केलेला आहे आणि ह्या पंधरा सोळा हजार लोकांचं दर्शन आम्ही करू शकतो श्रावण महिन्यामध्ये नाकाच्या वर भाविक सोमवार सोडून इतर दिवशी येतात त्यांच्यासाठी आम्ही एक मुखदर्शनाची नमस्कार सर्वप्रथम सगळ्यांना श्रावण मासाच्या शुभेच्छा त्र्यंबकेश्वर मंदिरामध्ये मागच्या तीन चार दिवसात महाराष्ट्रात प्रचंड पाऊस चालू असताना सुद्धा प्रचंड भाविकांची ओघ आज सकाळपासूनच सुरू झालेली आहे त्र्यंबकेश्वरला येत असताना मुंबई पासून जे भाविक येतात मुंबईचा रस्ता देखील अतिशय खराब अवस्थेमध्ये आहे सात ना ते आठ तास लोकांना लागतात नाशिक ते त्र्यंबक रोडची अवस्था सुद्धा मी पहिल्यांदाच पत्रकार परिषद घेता घेत आहोत खर तर त्र्यंबकेश्वर देवस्थान हे एस आय आर्किज कर, कर अंडर असल्यामुळे आम्हाला या ठिकाणी खूप लिमिटेशन्स येतात भाविकाने मागील पंचवार्षिक मध्ये तो ठराव होऊन त्या डिस्ट्रिक्ट जज यांनी तो पायबंद घातलेला आहे कारण दर्शन करत असताना गर्भगृहामध्ये जर जास्त लोकांची संख्या झाली तर देवाच्या आडवे काही लोक उभे राहायचे आणि त्याच्याने जे लाईन मध्ये मी सांगितलं तीन सेकंदामध्ये म्हणजे जर एखादा दोन तीन मिनिटं जरी व्यक्ती त्या ठिकाणी उभा राहिला तर आमच्या दहा ते वीस भाविकांचं दर्शन बाहेरून होत नव्हतं कारण छोट्या दरवाज्यातून बाहेरून त्यांनाही देव दिसला पाहिजे ते बंद असल्यामुळे आता आम्ही स्थानिक जे रहिवासी आहेत त्यांना एक तासाचं सकाळी वेळ दिली आहे त्या एक आम्ही बाहेरून उत्तर दरवाजाला एक फलक लावून त्या फलकावरती जर कोणाला फ्लाईट असेल कोणाला ट्रेन असेल बुकिंग असेल तर त्या लोकांना एक फलक लावून तुम्हाला कलशाचं दर्शन व हुबेहूब जी भाविकांचं दिवसभरात दर्शन होणार असेल कारण देवाची मूर्ती आमची पिंड खाली आहे देवाच्या अभाऱ्याच्या दरवाजा समोर गेल्याशिवाय देव दिसत नाही आणि समोर गेल्यानंतर जर